बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम दिलावर ख़ान है। मैं स्वाबी ज़ेदा से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरे को ये नस का मसला था, नस दबा हुआ था बाएं पैर का। पेशावर से भी इलाज किया और स्वाबी से भी इलाज किया, बहुत दवाई का है। डॉक्टरों ने ऑपरेशन का बोला, लेकिन मैं ऑपरेशन नहीं करा रहा था। नेट पे देखा, यूट्यूब चैनल पे CPT का, इधर आया तो इधर बेहतरीन तरीके से इलाज हुआ और 2 दिन में बहुत खुश हूँ मैं। सही हुआ, भी सही, बहुत फ़र्क पड़ा है, सही है। शुक्रिया।